हेलो एवरीवन, दिस इज अनुज शुक्ला फ्रॉम होम कम्युनिकेशन संभल। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सैमसंग के पावर अडेप्टर की एक छोटी सी अनबॉक्सिंग, जो कि आता है टाइप सी पोर्ट में। यूएसबी सी पोर्ट, मतलब इसमें यूएसबी की जगह सी पोर्ट ही लगा हुआ होता है। ये देखिए आपको इसके इमेज में दिख जाएगा। यूएसबी ए लगाने की जगह ही नहीं है, इसमें डायरेक्ट सी केबल लगती है और अदर साइड भी इसमें सी केबल होती है। तो इसके लिए हमें C2C डाटा केबल भी लेनी पड़ती है दोस्तों। ये देखिए आप आजकल सारे फोन्स में सैमसंग के दिखता है, सभी चीज़ों में जैसे टैबलेट वगैरह और स्मार्टफोन्स में सिर्फ C2C केबल ही दे रहे हैं सैमसंग वाले। तो उसके लिए टाइप सी अडेप्टर भी खरीदना पड़ता है दोस्तों। और देखिए आप 15 वाट PD पावर अडेप्टर लिखा हुआ है इसमें। कॉम्पैक्ट डिजाइन है, USB C पोर्ट है इसमें। देखिए आप ये 15 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है दोस्तों। 15 वाट तक सपोर्ट करने वाली सारी डिवाइसेज को आप इससे चार्ज कर सकते हैं। इससे आईफोन भी फास्ट चार्ज होगा, क्योंकि आईफोन भी बहुत सारे 15 वाट तक चार्ज होते हैं। तो देखते हैं कैसा है इसका फर्स्ट इंप्रेशन। ये देखिए ये कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में आता है। देखते हैं क्या है ये। यूजर मैनुअल, ओ हो बहुत बड़ा पर्चा दिया है इन्होंने। पता नहीं क्या क्या लिखा होगा इसमें, जो कि मैं कभी नहीं पढ़ने वाला हूँ। और कुछ इस तरीके की है पैकिंग। ये देखिए इसमें आपको लिखा हुआ है फास्ट चार्जिंग। ये देखिए आप अदर साइड में सैमसंग की ब्रांडिंग हो रही है। 15 वाट फास्ट चार्जिंग वाला PD अडेप्टर है दोस्तों, टाइप सी वाला। ये देखिए ये मार्केट में आपको लगभग 1300 रुपये का मिल जाएगा खाली अडेप्टर। और अलग से आपको 600-700 रुपये की ये डाटा केबल खरीदनी पड़ेगी। टाइप C2C ये फास्ट चार्जिंग शो करती है दोस्तों सैमसंग के सभी स्मार्टफोन्स में। USB केबल है और इसे कैबो USB भी कहते हैं सैमसंग वाले। ये देखिए टाइप सी और अदर साइड भी टाइप सी है। देखिए इसकी आप लेंथ का अंदाजा लगा सकते हैं कि कितनी है। ये पूरी 1 मीटर मिलती है, लेकिन पूरी 1 मीटर होती है। बाकी कंपनी 1 मीटर कह के और थोड़ी छोटी बनाती है, जबकि ये पूरा 1 मीटर मिलेगा आपको। इस तरीके से आप इंसर्ट कर सकते हैं। कोई सी भी साइड इसमें यहाँ लगा सकते हैं आप। अदर साइड आपका एडेप्टर में लग जाएगी, मतलब डिवाइस में लगा लीजिए आप, टैबलेट हो या स्मार्टफोन हो। ये देखिए तो कभी भी खरीदें आप तो दूसरा मार्केट में अदर ब्रांड का चार्जर ना खरीदें। अगर सैमसंग का फ़ोन लेते हैं आप तो फास्ट चार्जिंग के लिए आप ये वाला ही चार्जर की तरफ जाएं। ये वन ऑफ द बेस्ट एडेप्टर है सैमसंग कंपनी का, जो कि सिर्फ मतलब 1200-1300 रुपये की रेंज में आपको मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगा। और इसकी आपको 6 मंथ की वारंटी भी मिलेगी, वो भी सर्विस सेंटर से। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।